Dog can save human from coronavirus. Is it true or not? Know by the Ultimate channel. Please subscribe our channel to make us up and also press the bell icon for further new updates. Hey guys, welcome to the Ultimate channel. मेरा नाम है आदित्य। So guys, कोरोना वायरस ये महामारी पूरे वर्ल्ड में काफी बुरी तरीके से फैल चुकी है। बहुत से लोग इस बीमारी से जूझ रहे हैं और बहुत से लोगों की मौत भी हो चुकी है। इंडिया में बात करें तो अभी के टाइम में लगभग 27,000 के आसपास कोरोना वायरस पॉजिटिव केसेस आ चुके हैं सामने और लगभग 1,000 के आसपास लोगों की डेथ भी हो चुकी है। लेकिन अभी भी इतनी ज्यादा हमें इंफॉर्मेशन नहीं है कि कितने लोगों को हुआ है, कितने लोगों को नहीं हुआ। सो ये चीजें मैं आपको किस लिए बता रहा हूँ, क्योंकि कोरोना वायरस जो है आजकल के टाइम में एक बहुत ही डेंजरस बीमारी है और इस बीमारी को डिटेक्ट करना भी एक बहुत ही ज्यादा मुश्किल काम है। जिस एरिया में पॉपुलेशन ज्यादा है वहां पे भी, जिस एरिया में नहीं है वहां पे भी। रशिया में बात करें तो रशिया में भी मैं कल सुन रहा था कि अराउंड 5,000 के आसपास केसेस आए हैं, जबकि वहां पे पॉपुलेशन डेंसिटी काफी कम है। तो इस महामारी से बचने के लिए लोग कहाँ जाए? हमारे आसपास जो ह्यूमन है, हमें भी नहीं पता कि हमारे अंदर भी वो वायरस है या नहीं है। दूसरे जो सामने ह्यूमंस है, कोई आ रहे हैं मार्केट से, तो उनके बारे में भी नहीं पता कि उनमें ये वायरस है कि नहीं है। लेकिन इंग्लैंड में एक ऐसी रिसर्च चल रही है जहाँ पे डॉग्स की मदद से, जी हाँ, डॉग्स की मदद से ये कोरोना वायरस किस बंदे को है, किस बंदे को नहीं है, उसका पता हम लगा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं तो डॉग्स की सेंस ऑफ स्मेल बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। एक एवरेज ह्यूमन के कंपेयर में अगर हम डॉग्स की सेंस ऑफ स्मेल की बात करें तो अराउंड 40 टाइम्स यानी कि 40 गुना ज्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। वो 3-4 दिन पुरानी स्मेल भी आराम से डिटेक्ट कर लेते हैं, चाहे वो हल्की सी भी हो। और बाकी ह्यूमंस अपने हिसाब से डॉग्स की इस सेंस ऑफ स्मेल का फायदा काफी अलग अलग तरीके से उठाते हैं। फॉर एग्जांपल सबसे पॉपुलर जो है वो ये है कि बॉम्ब्स को डिटेक्ट करना, ड्रग्स को डिटेक्ट करना, एयरपोर्ट में अगर कुछ इलीगल सामान जा रहा है तो उन सबको डिटेक्ट करना, ये डॉग्स का काम होता है। फिर उसके बाद डॉग्स केमिकल रिएक्शंस जो होते हैं ह्यूमंस की बॉडी के, फॉर एग्जांपल आपको अगर डायबिटीज है, अगर आपका शुगर लेवल, ब्लड शुगर लेवल हाई हो जाता है तो वो भी डॉग्स आराम से इजीली सेंस कर सकते हैं और आपको अलर्ट कर सकते हैं। अगर आपके घर में कोई प्रेग्नेंट होता है, भले ही माँ जो बनने वाली है उनको ना पता हो कि वो प्रेग्नेंट है, लेकिन डॉग्स को सबसे पहले पता चल जाता है। तो डॉग्स की ये कुछ ऐसी एबिलिटीज होती है जिसके बारे में एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग को नहीं पता होगा, लेकिन जो डॉग्स के बारे में ज्यादा जानते हैं और जानते हैं कि किस तरीके से अपने इस कंपेनियन का, ह्यूमन के बेस्ट फ्रेंड डॉग का किस तरीके से अपने सपोर्ट में हम यूज कर सके। एक और चीज है जो मैं यहाँ पे मेंशन करना चाहूंगा कि ह्यूमंस में जो बॉडी में कैंसर सेल्स होते हैं, यानी कि जब किसी ह्यूमन को कैंसर होता है तो डॉग उसको भी डिटेक्ट कर सकते हैं बॉडी में आने वाले चेंजेस, केमिकल चेंजेस के जरिए। तो आप समझ सकते हैं कि डॉग्स किस हद तक ह्यूमन की बॉडी में कोई भी चेंजेस आए तो उसको स्मेल कर सकते हैं। तो इसी रीजन को देखते हुए डॉग्स को कोरोना वायरस को ट्रीट करने के लिए भी, यानी कि जो कोरोना वायरस पॉजिटिव पेशेंट है उसको डिटेक्ट करने के लिए भी यूज किया जा सकता है। क्योंकि कहा जाता है कि कोई भी बीमारी हो, कोई भी बैक्टीरिया हो, जब वो बॉडी में आता है तो वो बॉडी से एक अलग टाइप की स्मेल रिलीज करता है, जिस स्मेल को पकड़ना किसी भी ऑर्डिनरी ह्यूमन या फिर कोई भी सुपर ह्यूमन हो या फिर कोई सुपरमैन हो उनके लिए पॉसिबल नहीं है। ये काम सिर्फ डॉग कर सकते हैं जो कि ह्यूमंस के बेस्ट फ्रेंड है और उनको हम इजीली ट्रेन भी कर सकते हैं। तो इसी चीज को लेके इंग्लैंड में ये रिसर्च चल रही है कि किस तरीके से एक डॉग को ट्रेन किया जाए कि कोई भी कोरोना वायरस पॉजिटिव पेशेंट के अंदर बॉडी में चेंजेस आते हैं और जब वो स्मेल रिलीज होती है तो स्मेल को डिटेक्ट करके डॉग बता सके कि हाँ ये पॉजिटिव इंसान है और उस बंदे को हॉस्पिटल लेके जाया जाए, क्वारंटाइन में रखा जाए ताकि वो दूसरे आसपास के ह्यूमंस को इन्फेक्ट ना कर सके। खैर अभी की बात करें तो अभी ये रिसर्च इन प्रोग्रेस है, ये पूरी तरीके से सक्सेसफुल नहीं हो पाया है, लेकिन उम्मीद करते हैं कि जल्दी ये रिसर्च डेवलप होगी और काफी ज्यादा सक्सेसफुल रहेगी, क्योंकि सिर्फ डॉग्स ही है जो इस स्मेल को सेंस कर सकते हैं। बाकी कोई भी दूसरा एनिमल नहीं है जिसको हम इतनी इजीली ट्रेन कर सके ताकि वो ह्यूमंस में पॉजिटिव कोरोना वायरस पेशेंट के बॉडी में जो चेंजेस आते हैं उसको डिटेक्ट कर सके। और इन डॉग्स को ट्रेनिंग देने के लिए भी कोरोना वायरस पॉजिटिव पेशेंट के जो ब्लड सैंपल्स है उनका यूज किया जा रहा है, उनकी बॉडी में जो चेंजेस आते हैं उसको डिटेक्ट किया जा रहा है ताकि डॉग उसको पहचान सके, उसकी स्मेल को पहचान सके।
तो होपफुली अभी ये जो रिसर्च चल रही है ये जल्दी ही कंप्लीट हो जाएगी और इस सिचुएशन में अगर डॉग्स ह्यूमंस की हेल्प कर पाए तो वो हमारे लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल होगा। और देखते हैं अब इस रिसर्च में क्या रिजल्ट सामने आते हैं। उम्मीद करते हैं इंग्लैंड होपफुली जल्दी ही सक्सेसफुल होगा और दूसरे जो कंट्रीज है वहां पे भी इन डॉग्स को छोड़ा जाएगा, डॉग्स को ट्रेनिंग दी जाएगी, इसका जो प्रोसीजर है उसको अप्लाई किया जाएगा और इंडिया में भी उम्मीद करते हैं ऐसे कुछ डॉग्स आएंगे अगर ये रिसर्च जो है वो सक्सेसफुल होती है तो। सो गाइस, उम्मीद करते हैं आपको ये न्यूज इंफॉर्मेटिव लगी होगी। उसी के साथ साथ आप कह सकते हैं कि ये खुशखबरी की तरह है और कोई भी ह्यूमन पॉजिटिव अगर हो तो उसको हम डिटेक्ट कर पाएंगे इजीली डॉग्स के जरिए। तो इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, ताकि दूसरे लोगों को भी इस बारे में पता चल सके कि किस तरीके से डॉग्स ह्यूमंस के इतने अच्छे कंपेनियन है और इस मुश्किल घड़ी में भी वो हमारा साथ निभाएंगे।